जियो फोन रिव्यूज़। प्रेस बीच वाला बटन। कॉल लॉग्स, कॉन्टैक्ट्स, जियो हेल्पलाइन, यूट्यूब, एसएमएस, जियो स्टोर, जियो टीवी लाइव, व्हाट्सएप, मैसेज, फेसबुक, जियो सावन, कैमरा, असिस्टेंट। असिस्टेंट बोले तो गूगल, जियो सिनेमा, जियो गेम्स, जियो न्यूज़, क्लॉक, गैलरी, कैलेंडर, कैलकुलेटर, सेटिंग, ब्राउज़र, यूनिट कन्वर्टर, म्यूज़िक, वीडियोस, एफएम रेडियो, जियो चैट, जियो वीडियो कॉल, माई जियो, फाइल मैनेजर, नॉट। दिस इज़ अ जियो फोन एप्स। अब बात करते हैं इनके यूट्यूब की। तो यूट्यूब के नेटवर्क इसके अंदर बहुत बढ़िया आते हैं एक्चुअली। दिस इज़ एड्स, सॉन्ग्स, सदाबहार नगमे, ग्रीन ग्रीन, हिंदी सॉन्ग्स। प्रेस कर दो और ये स्टार्ट होने वाला है। और इसके अंदर भी जियो की ऐड चल रही है। अब गाइस इसकी आवाज़ सुनिएगा फुल। हाँ नहीं, दिस इज द स्पीकर। तो गाइज दिस इज़ अ जियो फोन प्राइस एंड स्टार्ट नाउ 800 रुपीज़ विद जियो सिम। तो फ्रेंड्स जाइए उस छोटे से प्यारे से फ़ोन को ख़रीद कर अपने घर लाइए। ओके।